सब्सक्राइब करें माधव एजुकेशन हब चैनल को, प्रेस करें बेल आइकन को लेटेस्ट एजुकेशन वीडियोस सबसे पहले प्राप्त करने के लिए। है दोस्तों, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम है माधव एजुकेशन हब। है दोस्तों, आज मैं आपको टाइपिंग टिप्स बताऊंगा फॉर आईए एग्ज़ाम टाइपिंग टेस्ट 2018। जी हाँ दोस्तों, ये जो टाइपिंग टिप्स है जो 2013 में जो टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, और आपके सारे क्वेश्चंस रिगार्डिंग टाइपिंग टेस्ट जो भी क्वेश्चंस है वो सारे इस वीडियो में दूर हो जाएंगे। कि आपको पहला क्वेश्चंस आपको टाइपिंग टेस्ट, अगर आपकी टाइपिंग नहीं है तो टाइपिंग सीखने में लगभग कितना टाइम लगेगा। दूसरा क्वेश्चन कि 2013 में कौन सी टाइपिंग इजी थी या कौन सी टाइपिंग टफ थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका है कि सॉफ्टवेयर बेस्ड हुआ था टाइपिंग टेस्ट कि पेपर बेस्ड टाइपिंग टेस्ट हुआ था। तो इस सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस वीडियो में मिल जाएंगे। इस वीडियो को अंत तक देखते रहें। जी हाँ दोस्तों, देखें सबसे पहला क्वेश्चन आपका है कि आपको टाइपिंग लर्न करने में कितना टाइम लगेगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आप फर्स्ट टाइम टाइपिंग की तैयारी कर रहे हैं तो आपको 25 से 30 दिन में आप आराम से कर सकते हो टाइपिंग 20 वर्ड पर मिनट की। 25 से 30 दिन में आप आराम से 20 वर्ड पर मिनट की स्पीड अचीव कर लोगे, अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो भी। फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लो। जी हाँ दोस्तों, टाइपिंग इंस्टीट्यूट कोई सा भी ज्वाइन कर लो, 1 घंटा हिंदी और 1 घंटा इंग्लिश, जिससे आपको क्या है टाइपराइटर पे आपकी फिंगर सेट हो जाएगी कि आपको फिंगर्स कैसे रखनी है। तो आपकी अगर एक बार फिंगर सेट हो गई तो फिर आप अपने घर पे भी आराम से कंप्यूटर पे भी प्रैक्टिस करते रहोगे, तो कोई दिक्कत नहीं है। आप फर्स्ट एक बार बस 1 महीना अगर आप करना चाहते हो तो प्लीज़ ज़रूर कर लो। अगर आपके नंबर अच्छे हैं तो आपको, अगर टाइपिंग अच्छी नहीं है तो आपको टाइपिंग बढ़ानी है तो आप प्लीज़, मेरा सजेशन है कि 1 महीना ज़रूर टाइपिंग कर लो, हिंदी और इंग्लिश दोनों, जिससे आपकी स्पीड भी अच्छी हो जाएगी, आपका डेली रूटीन सेट हो जाएगा टाइप रीडिंग के लिए और आपकी फिंगर्स भी सेट हो जाएगी टाइपराइटर पे। ठीक है, नेक्स्ट आपका जो क्वेश्चन है, विच टाइपिंग वाज टफ इन 2013 में इंग्लिश और हिंदी में से कौन सी टफ थी। तो मैं आपको बता देता हूँ, 2013 में इंग्लिश की टाइपिंग टफ थी। जी हाँ दोस्तों, इंग्लिश की टाइपिंग अधिकतर जनों से नहीं हुई थी। हिंदी की टाइपिंग बहुत ईजी थी, क्योंकि हिंदी में सिर्फ 2 वर्ड और 3 वर्ड वाले शब्द दिए थे बिना मात्रा के ज़्यादातर। तो हिंदी वाली टाइपिंग ईजी थी 2013 में, इंग्लिश वाली टफ थी। तो आप 25 वर्ड पर मिनट की स्पीड कर लेते हो तो आपकी दोनों टाइपिंग निकल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, 25 वर्ड 20 की आपसे मांगी है, आप 25 की करके जाओ आराम से, तो आपके आराम से निकल जाएंगे दोनों। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कि टाइपिंग टेस्ट विल बी सॉफ्टवेयर बेस्ड और पेपर बेस्ड। 2013 में जो हुआ था, जी हाँ दोस्तों, पेपर टाइपिंग टेस्ट जो हुआ था 2013 में वो सॉफ्टवेयर बेस्ड हुआ था। तो अभी RSM SSB की तरफ से कोई नोटिफिकेशन नहीं आया हुआ कि सॉफ्टवेयर बेस्ड होगा कि पेपर बेस्ड आपका टेस्ट होगा। तो आप प्लीज़ सॉफ्टवेयर बेस्ड ही कर लें। बाद में अगर आपको नोटिफिकेशन मिलता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा 5 दिन में आप आराम से कर लोगे, वापस 2-3 दिन में आपका वापस हो जाएगा, पेपर बेस्ड भी तैयारी हो जाएगी। तो आप सॉफ्टवेयर बेस्ड कर लें। इसके लिए सॉफ्टवेयर नेट पे अवेलेबल हैं टाइपिंग ट्यूटर्स, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर लें, जिससे आप उसमें आपकी एक्यूरेसी भी आ जाती है, आपकी स्पीड भी साथ साथ वो बता देता है टेस्ट के बाद। तो आप वो टेस्ट वहाँ से डाउनलोड कर लें, टाइपिंग ट्यूटर्स। है दोस्तों, और भी आपकी कोई क्वेरीज़ हो कि टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और शेयर करें ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ, ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन प्राप्त हो जाए। अगर ये आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल्स को। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।